जी अस्सलाम वालेकुम। ये शकील चौहान साहब ने लाहौर से, जो कि बर्ड एसेसरीज़ वाले हैं, तो दे सेंड मी दीज पैलेट्स। तो इनका साइज़ है 1x1 और ये रिसेंटली मैंने ये फ़र्श तैयार करवाया। इसके ऊपर कल ही हमने ऊपर ये किए हैं और इनका सारा यूराइन शुराइन वो नीचे से स्लाइड हो गया ना, वो बाहर से निकल जाता है गटर के अंदर। तो ये चंद जो हैं इनका तो पेट ख़राब है जो यहाँ पड़ी हैं, वरना सारी इनका जो फुजला शुजला इनका जो मेंगनियाँ हैं वो सारी की सारी ये देखें बिल्कुल ना ड्राई बैठी हैं। ये एक आध दिन पहले जब हमने पैलेट्स के बगैर इनको बिठाया तो ये सारा इनका रंग शंग ख़राब हुआ है यूराइन की वजह से। अब देखें माशाल्लाह से सारे खुले बैठे, हवादार है, नीचे से भी हवा लग रही है और ड्यूरेबल हैं बहुत ज़्यादा। पहले मैंने 16 पीस मंगवाए थे टेस्टिंग के लिए, तो फिर मैंने ये 405 पीस मंगवाए हैं। सारे अल्हम्दुलिल्लाह शीप और बकरियाँ जो हैं सुकून से बैठी हैं और 400 किलो वाकई ये वज़न उठा सकते हैं। शुक्रिया।